मार कर सी बड़ी कोच है जश्न बहारा वेलकम। ऑनरेबल मेहमानों को खुशामदीद, आप सबको खुशामदीद। जोर शोर से शोर मचाइएगा, अपना एंजॉय कीजिएगा इस खूबसूरत रंगों को। जिस तरह ये खूबसूरत रंगों की बरसात है, उसी तरह मेरे आने वाले जिंदा दिलाने लाहौर कितने पुरसकून से इस नज़ारे को देख रहे हैं। शोर तालियां आपकी में शामिल हैं। हर साल की तरह हस्ब रिवायत ये तमाम काविशें PHA की तरफ से जिंदा दिलाने लाहौर की ये जारी और सारी है। एंजॉय कीजिएगा, शोर से तालियां बजाइएगा इनके लिए। PHA ने इस बार फिर इस रवायत को बरकरार रखा। हर साल की तरह जिस तरह जश्न बहार आता है, उस तरह ये जश्न मनाते हैं जिंदा दिलाने लाहौर के लिए। और PHA लाहौर और डायरेक्टर जनरल PHA साहब जो हमारे दरमियान तशरीफ रखते हैं, उनको खुशामदीद। आपका शोर, आपकी तालीम तक पहुंच रही है कि आप इंजॉय कर रहे हैं। शुक्रिया PHA और उनके डायरेक्टर जनरल जनाब ज़िशान जावेद साहब का शुक्रिया। इस खूबसूरत जगह पे जिंदा दिलाने लाहौर के लिए आतिशबाजी का इत्मीनान, म्यूजिक प्रोग्राम जो बिल्कुल फ्री है, बगैर किसी टिकट के है, आप इंजॉय कीजिएगा। और हमारे फनकार कुछ ही लम्हों के बाद आपके सामने परफॉर्मेंस करने को तैयार हैं। बस ये मुजाहिरा देखिएगा।
यकीन कीजिएगा हमारे शहरी बहुत डिसिप्लिन के कायल है, वो डिसिप्लिन के साथ इस मुजाहरे को देख रहे हैं। वाह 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 वाह, क्या बात है। कुदरत के रंग, बहारों के संग, जश्न बाहर आने के वक्त क्या आ गया है। ये तमाम काविशें पीएचए और पीएचए के डायरेक्टर जनरल जनाब ज़ीशान साहब के लिए हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने जिंदा दिलाने लाहौर के लिए इस इवेंट को खूबसूरत बनाकर लाहौरियों का दिल जीत लिया।